देखो जो आदमी अगर जब उसकी शादी हुई 28-30 साल का, आप उसका नेचर कैसे बदलोगे? ये चीज़ें शुरू से होती है. मैं अपने बच्चों से हर वक्त कहती हूँ, अच्छा सुनो बीवियों को ये वो, तुम इतने अच्छे बनना, यू नो आई वांट टू हियर द वर्ड्स, ये शो नहीं, आई वांट टू हियर द वर्ड्स योर मदर हैज बॉट यू अप वेल, यू नो, क्योंकि इसका मतलब है कि समवेयर आई टॉट माई किड्स द राइट थिंग्स. तो आई थिंक ये शुरू से आप बच्चों को बताएं कि ये जाके 30-40 साल में ये नेचर चेंज नहीं होएगी, अनलेस खुदा की तरफ से आपको ऑफ कोर्स वो हो, आपका दीन से उस बंदे का अचानक वो हो जाए, ही अंडरस्टैंड्स इट, लेकिन अदरवाइज नहीं होता. आई डोंट थिंक इट्स गोइंग टू चेंज. मैंने तो अपनी लाइफ में कोई ऐसा नहीं देखा. अच्छा, मुझे